प्रगति का टैरेट है, जिसमें साइज भागने की प्रॉब्लम हो रही थी और काफ़ी साउंड की आवाज़ आ रही थी। इसको हमने खोल के फिर देखा तो इसके दांते घिस गए थे, जिस वजह से साइज भाग रहा था इसका। 3-4 दांते इसके ख़राब है। तो ये बेरिंग भी पीले आ गई थी और इसके अंदर के जो 3 बेरिंग होते हैं मेन, उन तीनों बेरिंग में से लूज़ हो गए थे और ये हमारा इसके बेरिंग थोड़े जाम हो गए। हमने देखे चला के तो जाम चल रहे थे, जिस वजह से साउंड की आवाज़ें आ रही थी इसमें। ये दोनों बेरिंग जाम है इसके, जिस वजह से हमें डिसमेंटल करना पड़ा है पूरा टैरेट प्रगति का।